दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है, जब आपने नया फ़ोन ख़रीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे-धीरे आवाज़ कम हो चुका है, तो ऐसे में कई लोग करते क्या हैं कि डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में और वे करते क्या हैं कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज़ करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज़ आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर है ना, वो बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। वह सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों कि अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और देखते रहिए। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं कि आप किस तरीके से आप अपने फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ को इंक्रीज कर सकते हैं, वो भी 500 गुना तेज। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन के मेन सेटिंग को ओपन कर लेना है। जब आप अपने फ़ोन के मेन सेटिंग को ओपन करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ मीडिया वॉल्यूम का सेटिंग है, यहाँ पे आपका फ़ोन का आवाज़ कम हो जाता है तो आपको यहाँ से इससे बढ़ा लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ वॉल्यूम बटन है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको चेक कर लेना है मीडिया वॉल्यूम पे है तो ठीक है, नहीं तो रिंगटोन वॉल्यूम पे होगा तो आपको मीडिया वॉल्यूम पे कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से बैक जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, आपको आना है एडिशनल सेटिंग के अंदर। एडिशनल सेटिंग के अंदर जब आएंगे तो आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एक्सेसिबिलिटी। इस एक्सेसिबिलिटी वाले सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ एक सेटिंग होता है मोनो ऑडियो का। ये सेटिंग आपके फोन के अंदर बंद होता है, इस सेटिंग को आपको ऑन कर देना है, ठीक है। यहाँ पे दूसरे नंबर का सेटिंग है। अब हम आपको तीसरे नंबर का मोस्ट इंपोर्टेंट सेटिंग बता रहे हैं दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। अगर आपका फोन अभी भी आवाज नहीं दे रहा है तो आपको करना क्या है दोस्तों कि आपको एक प्ले स्टोर पे जाना है, एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है जिस एप्लीकेशन का नाम है सुपर वॉल्यूम बूस्टर। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे बहुत आसानी से मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन को आप ऑन करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे ऐड कर चलेगा थोड़ा सा, तो ऐड को इसे कट कर देना है और यहाँ पे वॉल्यूम वाला बटन है, इसको ऑन कर देना है। वहाँ से 125, 150, 175 मैक्स आपको नहीं करना है। मैक्स करेंगे तो आपका फ़ोन का जो स्पीकर है फट जाएगा। तो यहाँ पे ये एप्लीकेशन से अगर आपका सेटिंग से आवाज़ नहीं बढ़ रहा है तो आप ये एप्लीकेशन के द्वारा आपका आवाज़ जो है 100% बढ़ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि अगर अभी भी आपका आवाज़ नहीं बढ़ रहा है तो हो सकता है आपके फ़ोन के स्पीकर में डस्ट या कचरा घुस जाता है, तो आपके घर में कोई एक सुई या अल्पिन होगा तो आप उसे लगाकर यहाँ पे स्पीकर को साफ कर देंगे तो आपके फ़ोन का जो है ना डस्ट कचरा साफ हो जाएगा, जिससे आपका फ़ोन का आवाज़ वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे कि आप अपने फ़ोन की आवाज़ को कैसे इंक्रीज कर सकते हो। अगर हमारी वीडियो देखकर अगर आपका फ़ोन का आवाज़ बढ़ जाता है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलता है एक नई टॉपिक के साथ, नई वीडियो।